किन्हीं दो संख्याओं का एलसीएम 2400 है और एचसीएफ 24 है। यदि एक संख्या 180 है तो दूसरी संख्या याद कीजिए। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, दो संख्याओं का गुणनफल उनके एलसीएम और उनके एचसीएफ के गुणनफल के बराबर होता है। तो एलसीएम दोस्तों कितना है इसका, 2400 है और एचसीएफ कितना है दोस्तों, 24 है। इसकी मल्टीपल दोनों संख्या गुणनफल के बराबर होगी। तो पहली संख्या 180 है तो इसको 180 से डिवाइड कर देंगे, बस सॉल्व कर देंगे। 1 0 से 1 0 चला गया, फिर 6 से काटेंगे तो 6 3 18 हो जाएगा और ये 6 चौके 24 हो जाएगा। फिर 3 से काटेंगे, 3 8 24 हो जाएगा दोस्तों, और एक ही 0 बचा था तो 0 यहाँ पे। तो बस ये 80 और 4 को मल्टीपल कर देंगे तो 8 चौक 32 हो जाएगा और एक 0, यानी कि दूसरी संख्या कितनी होगी दोस्तों हमारी, 320।